મુન્દ્રામાં એકાવન વર્ષીય વૃદ્ધ ની આસપાસ રઘુની ચૌધરી ઉંમર વર્ષ એકાવન મૂળ બિહાર અરવલ્લી જિલ્લાના રઘુની ચૌધરીની ક્રૂરતાપૂર્વક અજાણ્યા શખ્સ દ્વારા હત્યા કરવામાં આવી તેઓના ગળાના ભાગે તથા ખભાના ભાગે છરી મારેલ હતી रघुनी चौधरी 26 वर्षीय थी मुंद्रा में बसवाट करे छे तिमनी लाश ने पोस्टमार्टम માટે मुंद्रा ની સરકારી હોસ્પિટલ ખાતે ખસેડવામાં આવ્યા છે આગળ ની તપાસ પોલીસે હાથ ધરી છે મેરા નામ ગુડુકુમાર હુઆ મે બિહાર સે રહેને વાલા હું મે સિરિયાસાપુરા કંપની મે ડ્રાઇવરી કરતા હું લેબર ગાડી ચલાતા હું મેરાત કો આય મે 0.0 કે પાસ રહેતે હે 0.0 મેરા ઝૂપડા મે રહેતે હે जीरो पॉइंट के पास में रहते हैं झुपड़ा में मैं रात को सर दस बजे दस से आ गया था मैं तो दस बजे आए तो मेरा पिताजी ज़िंदा थे उसके बाद में आधा घंटे के बाद में देखे कि मेरा पिताजी मर चुके हैं कोई मार के निकल गया है चाकू दो जगह चाकू मारा है कि यहाँ पर मारा था और एक पीठ पे इधर मारा हुआ है लेकिन मैं देख नहीं पाया कि कौन कौन नहीं था वो मैं नहीं देखे लेकिन मेरे को चप्पल का आवाज़ सुनाई दिया तो मैं दौड़ के बाहर में दरवाज़ा खोल के बाहर में निकल के देखें तो मेरा पिताजी के पास पहले गया तो मेरा पिताजी को कि घर में पूरा खून खून दिखाई दिया हमको फिर मैं बाजू वाला को सूचना किया मैं उनको बताया जाके कि मेरा पिताजी को खून हो गया है तो और लोग बहुत लोग आए मेरे पास ये सब लोग देखने लगे उसके बाद मैं पुलिस स्टेशन में जाके जीरो पॉइंट के बगल में कंप्लेन करवाएँ सूचना किया वहीं पर इतने में देखा हूँ और कुछ नहीं देखा हूँ सर मेरा पिताजी का रोहिनी चौधरी नाम है और उम्र है इक्यावन बावन साल हो रहा होगा उम्र यहाँ तो मेरा पिताजी यहाँ कम से कम बीस साल से रहते थे हाँ सर बीस साल से रहते थे मेरा पिताजी मेरे को भी पंद्रह साल हो गया यहाँ पर लेकिन मेरा किसी से दुश्मनी नहीं था पता नहीं कैसे न कैसे मार दिया अब मैं कैसे बताऊँ सर बताइए हम लोग बहुत गरीब आदमी हूँ मैं रहता हूँ जीरो पॉइंट झुपड़ा में पुलिस स्टेशन में आए थे तो वो सब गए थे मेरे पास वो सब देखे हैं मेरे को रूम भी देखे सब लोग देखे कैसे क्या हुआ सब पूछताछ भी किए लेकिन मैं जितना जानता हूँ मैं उतना बताएँ अभी मेरा मांग क्या है सर बताइए अब मैं गरीब, गरीब आदमी हूँ सर अब जो होगा आप तो करिएगा